This is Dr. Meena Sahai, retired professor of physics from Ranchi Women's College and now attached with Ram Lakhan Singh Yadav College. This is for students, physics honors students of semester 6, statistical mechanics. Let us now do perfect gas in a microcanonical ensemble. हम लोग एक macrocanonical ensemble of perfect gas consider करते हैं. And let there be n point particles of mass m, जिसका volume v है, और total energy delta E at E. The corresponding volume in the phase space, तब क्या होगा? Delta tau integral dp1 dp2 to dp3n, integral dq1 to dq3n, and this is my equation 1. जहां पे q's, ये जो q's है, ये refer to the position and p's refers to the momentum coordinate. अब एक perfect gas में interaction between the particles is not present. Energy of a perfect gas is independent of the position of the particles. मतलब integral dq1 to dq3n can be taken as integral dx1, dy1, dz1 to integral dxn, dy1, dzn. That is volume to the power of n, because एक integral dx, dy, dz is v. So n number हो जाएगा v to the power of n. So delta tau is v to the power of n integral dp1 to dp3n. And this is my equation 2, where the momentum space, ये क्या है? Momentum space integral is to be evaluated. उसको हम लोग निकालना है. क्या condition में? Subject to the following constraint imposed by the ensemble. क्योंकि हम लोग momentum कर रहे हैं, तो energy का constraint है. E मने एक small energy range में E minus delta E is much much less than ER, and that is much much less than E. Energy ER is summation I changing from 1 to 3n pi squared by 2m. And so the condition is E minus delta E is less than or equal to summation I is equal to 1 to 3n pi squared by 2m less than or equal to E, and this is my equation 3. The integral in this equation 2, ye jo mera equation 2 hai, the integral in equation 2 is just the volume contained between 3n dimensional hypersphere, jiska radius ek ka kya hai? 2m e to the power of half, and 3n dimensional hypersphere, dusra ka radius hai, em e minus delta e squared, mani is small energy range mein. The volume of n dimensional hyperspheres of radius r is vnr is equal to cnr to the power of n, jahan ye jo constant cn is pi to the power of half mod of n plus 2 by 2. For 3n dimensional hypersphere of radius 2me to the power of half, it will be v3n, isi ko use karke, pi to the power of 3n by 2 divided by 3n by 2 factorial into 2me to the power of 3n by 2. अब इसका वॉल्यूम कंटेन बिटवीन द हाइपरस्फीयर्स ऑफ इस रेडियस का 2me टू द पावर ऑफ 3 बाय 2 एंड रेडियस 2me e माइनस डेल्टा e टू द पावर ऑफ 3 हाफ विल बी इंटीग्रल dp1 टू dp3n, दैट इज पाई 3n बाय 2 डिवाइडेड बाय 3n बाय 2 फैक्टोरियल 2me to the power of 3n by 2 minus 2m into e minus delta e to the power of 3n by 2. तो ये क्या हो गया? Pi 3n by 2 divided by 3n by 2 factorial 2me 3n by 2, इसको बाहर ले लेते common, तो 1 minus this e minus 3n by 2 into delta e by e. अब एक मैक्रोस्कोपिक सिस्टम हम लोग करते हैं, तो 3n क्या है? 10 टू द पावर ऑफ 3. देयरफॉर 3n बाय 2 इनटू डेल्टा e इज मच मच मोर देन e, एंड वी कैन ड्रॉप द एक्सपोनेंशियल टर्म इन द ब्रैकेट एज कंपेयर टू 1. यहां पर ये जो एक्सपोनेंशियल टर्म है, ये दिस इज वेरी वेरी स्मॉल, सो आई कैन ड्रॉप इट एज कंपैरिजन टू 1, एंड दिस इक्वेशन देन बिकम्स इंटीग्रल dp1 टू dpn पाई 3n बाय 2 3n बाय 2
factorial 2me to the power of 3n by 2. Now substitute this in equation number 2, जो मेरा equation number 2 हम लोग किए हुए थे. Now you substitute it over there. So when I substitute it there, we get the volume in phase space as delta tau is V to the power of n pi 3n by 2 divided by 3n by 2 factorial 2me to the power of 3n by 2. अब क्लासिकल स्टैटिस्टिकल मैकेनिक्स में एंट्रोपी जो सिग्मा ऑफ अ सिस्टम इन स्टैटिस्टिकल इक्विलिब्रियम को हम लोग डिफाइन करते हैं कैसे. सिग्मा इज लॉग डेल्टा टाउ, तो इज इक्वल टू लॉग और डेल्टा टाउ का ये वाला वैल्यू हम यहां पूरा डाल दिए वी टू द पावर ऑफ एन पाई थ्री टू पाई टू द पावर ऑफ थ्री एन बाई टू डिवाइडेड बाई थ्री एन बाई टू फैक्टोरियल टू एम ई टू द पावर ऑफ थ्री एन बाई टू. अब इसको जब हम ये ओपन आउट करते हैं तो एन लॉग ई वी पाई 3 by 2 into 2 me 3 by 2, इसको हम बाहर ले आते हैं, minus log e 3n by 2, because ये denominator में है, तो ये यहां आ जाता है, minus log e 3n by 2 factorial, मैंने ये वाला जो term था, ये मेरा यहां पर ऐसे. तो अब Stirling approximation क्या है, log n फैक्टोरियल इज इक्वल टू एन लॉग एन माइनस एन. तो यहां पर इसके बदले में हम लोग ये वाला अप्रोक्सीमेशन यहां लगाते हैं तो आपको आ जाता है सिग्मा इज इक्वल टू एन लॉग ई वी इंटू पाई टू द पावर ऑफ थ्री बाई टू टू एम ई टू द पावर ऑफ थ्री बाई टू माइनस, अब ये स्टर्लिंग से आ गया, थ्री बाई टू एन लॉग थ्री एन बाई टू, यहां माइनस एन है पर माइनस माइनस क्या दे देगा, प्लस थ्री एन बाई टू. अब दिस सो दिस इक्वेशन सिग्मा इज इक्वल टू एन लॉग ई इंटू वी पाई टू द पावर ऑफ थ्री बाई टू इंटू टू एम ई टू द पावर ऑफ थ्री बाई टू डिवाइडेड बाय थ्री एन बाई टू टू द पावर ऑफ थ्री बाई टू प्लस थ्री एन बाई टू. और सिग्मा इज इक्वल टू एन लॉग ई वी, इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं तो हम मिलता है फोर पाई एम बाई थ्री टू द पावर ऑफ थ्री बाई टू इंटू ई बाय एन टू द पावर ऑफ थ्री बाई टू प्लस थ्री एन बाई टू. अब ये एंट्रोपी शुड नॉट डिपेंड अपॉन द यूनिट्स ऑफ हाइपर वॉल्यूम, मानी ये जो छोटा सा वॉल्यूम लिए हैं डेल्टा टाउ, टू मेक इट डायमेंशनल लेस वी डिवाइड बाय एच टू द पावर ऑफ थ्री बाय एन. द टर्म डेल्टा टाउ बाय एच टू द पावर ऑफ थ्री एन रिप्रेजेंट्स, ये क्या रिप्रेजेंट करता है, नंबर ऑफ स्टेट्स असेसिबल टू द एंसेंबल, मतलब इस एंसेंबल में हम लोग कितने स्टेट्स को असेस कर सकते हैं. तो अब हम इंट्रोड्यूसिंग एच थ्री एन, वे एच ऑफकोर्स इज माई प्लैंक्स कॉन्स्टेंट एज द लिमिट ऑफ वॉल्यूम इन द फेस स्पेस, तो मेरा सिग्मा इज इक्वल टू लॉग डेल्टा टाउ बाय एच थ्री एन. एंड दिस कम्स आउट सिंप्लीफाई करने पर एन लॉग, हम लोग डेल्टा टाउ का यहां से वैल्यू डाल देते हैं तो आई गेट वी फोर पाई एम बाई थ्री थ्री बाई टू ई इंटू ई बाय एन थ्री बाई टू डिवाइडेड बाई एच क्यूब प्लस थ्री एन बाई टू एंड दिस इज माई इक्वेजन नंबर फोर. अब दिस डज नॉट सेटिस्फाई द एडिटिव प्रॉपर्टी ऑफ द एंट्रोपी. एडिटिव प्रॉपर्टी एंट्रोपी का क्या है कि अगर एस वन एस टू दो सिस्टम का एंट्रोपी है तो टोटल एंट्रोपी एस विल बी एस वन प्लस एस टू, तो वो एडिटिव प्रॉपर्टी नहीं सेटिस्फाई करता है एज द वॉल्यूम वी अपियर्स इन द आर्ग्यूमेंट ऑफ द लॉगरिथम. इट इज देयरफॉर नॉट पॉसिबल टू डिवाइड, मतलब आपका यहां पर आपका ये वी आ रहा है इसीलिए इट इज नॉट पॉसिबल टू डिवाइड द सिस्टम इन टू टू पार्ट्स. बट हम लोग अब क्या करते हैं, वी इंट्रोड्यूस अ फैक्टोरियल एन टर्म देन दिस एडिटिव प्रॉपर्टी विल होल्ड. मतलब एक सिग्मा स्टार इज इक्वल टू सिग्मा लॉग डेल्टा टाउ बाय फैक्टोरियल एन एच क्यूब्ड, तो हमको आ गया एन लॉग 4 पाई एम बाय 3 टू द पावर ऑफ 3 बाय 2 वी बाय एन इंटू ई बाय एन टू द पावर ऑफ 3 बाय 2 प्लस 3 एन बाय 2 एंड दिस व्हेन आई ओपन आउट इट कम्स आउट एन लॉग ई 4 पाई एम 3 एच स्क्वेयर टू द पावर ऑफ 3 बाय 2 इंटू वी बाय एन इंटू ई बाय एन 3 बाय 2 प्लस 5 एन बाय
टू यहां से एक एन बाई टू को बाहर ले आए तो वन प्लस थ्री बाई एन बाई टू बिकम्स फाइव एन बाई टू। अब ये v by n क्या है? वॉल्यूम पर पार्टिकल है, v वॉल्यूम है, n नंबर ऑफ पार्टिकल, सो वॉल्यूम पर पार्टिकल। और e by n क्या है? एनर्जी पर पार्टिकल। सो दिस सिग्मा इज नाउ एडिटिव, ये जो हमको मिला है ये इक्वेशन, सो दिस एंट्रोपी का दैट इज नाउ एन एडिटिव टर्म। अब कुछ थर्मोडायनेमिक पार्टिकल्स के, अब हम लोग उसके कुछ टर्म्स देखते। पहला है इंटरनल एनर्जी। थर्मोडायनेमिक से वी नो वन बाई टाउ इज इक्वल टू डेबा सिग्मा बाई डेबा ई व्हेन वॉल्यूम एंड नंबर ऑफ पार्टिकल्स एन आर कांस्टेंट। तो जब हम इसको ओपन आउट करते हैं इज डेबा बाई डेबा ई एन लॉग, मैंने हम सिग्मा का पूरा वैल्यू डाल दिए, फोर पाई एम बाई थ्री एक्स स्क्वेयर टू द पावर ऑफ थ्री बाई टू प्लस एन लॉग ए वी प्लस एन लॉग एन प्लस थ्री एन बाई टू लॉग ई माइनस थ्री एन बाई टू लॉग एन प्लस डेबा बाई डेबा ई डेबा एन बाई टू एंड दिस इज डेबा बाई डेबा ई थ्री एन बाई टू लॉग ई, क्योंकि ये जो वी है ना और जो ये एन है दे आर कॉन्स्टेंट, सो द ऑल दीज टर्म्स द रेस्ट ऑफ द टर्म्स बिकम जीरो। सो मेरा ये वन बाई टाउ बिकम्स जस्ट, यहां पर जब हम इसको करते हैं थ्री, इसको डेबा बाई डेबा ई है थ्री एन बाई टू वन बाई ई एंड ई इज इक्वल टू, यहां से आपको आ जाता है थ्री एन बाई टी टाउ, बट टाउ क्या है के टी, जहां के इज द बोल्ट्जमैन कॉन्स्टेंट, टी इज द एब्सोल्यूट टेम्परेचर, सो ई इज इक्वल टू थ्री बाई टू एन के टी। अब रिलेशन बिटवीन टाउ एंड टी द थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर, उसका क्या है रिलेशन? टाउ इज इक्वल टू के इंटू टी, मैंने के बोल्ट्जमैन कॉन्स्टेंट एंड टी इज माई थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर। रिलेशन बिटवीन टाउ एंड पी द थर्मोडायनेमिक पोटेंशियल, पी बाई टाउ इज डेबा बाई डेबा वी ऑफ सिग्मा वेन एन एंड ई आर कॉन्स्टेंट, दैट इज डेबा बाई डेबा वी एन लॉग वी, सिंस द डिफ्रेंसिएशन ऑफ द टर्म्स कंटेनिंग एन एंड ई विल बी जीरो। सो पी बाई टाउ इज इक्वल टू एन बाई वी या पी वी इज इक्वल टू एन टाउ इज इक्वल टू एन के टी। अब हम लोग आते हैं एंट्रोपी एस ऑफ अ परफेक्ट गैस, एस इज इक्वल टू के सिग्मा, तो यहां पर आप सबसे के से मल्टीप्लाई कर दिए, एन के लॉग फोर पाई एम बाई थ्री एच स्क्वायर टू द पावर ऑफ हाफ वी बाय एन ई बाय एन टू द पावर ऑफ थ्री बाई टू प्लस फाइव बाई टू एन के एंड दिस इज जस्ट इक्वल टू, एंड ये जो मेरा इक्वेशन आया है दिस इज माई सेकूर टेट्रोड फॉर्मूला फॉर द एंट्रोपी ऑफ अ परफेक्ट गैस। दिस इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इक्वेशन ऑफ स्टैटिस्टिकल फिजिक्स, द सेकूर टेट्रोड फॉर्मूला फॉर द एंट्रोपी ऑफ अ परफेक्ट गैस। थैंक यू।